तो चोर के साथ ही रही काटती बहुत ज़्यादा काटती है, बहुत ज़्यादा मुँह पे हाथ पे हर जगह। अब मुझे आदत हो गई है, अब उतना नहीं होता है, लेकिन इतना नहीं तेज काटती है। हाँ ठीक है। अरे फेस ब्लर हो सकता है हम लोग के सामने खा लीजिए। अच्छा तो जो आदत में रहता है तो नहीं, निकल जाता अच्छा लीजिए, बहुत अब बॉडी तो है कौन सी? बड़ी अब बॉडी रहे चलना रहे पंडित है तो थोड़ा सा रहेगा। आपको अपने बॉडी के बारे में मेरा बाढ़ बहुत कम है।